नमस्कार, मेरा नाम हर्षिता है एंड शुरुआत कुछ ऐसे करना चाहती हूँ। मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ वहाँ का कुछ बताना चाहती हूँ। हम अक्सर जगहों को बदनाम कर दिया करते हैं कि वो बहुत छोटा शहर है या वहाँ के लोग छोटे हैं। अक्सर लोग शहर में दिक्कतें नहीं होती हैं, सोच में दिक्कत होती है। और अगर आपको वो एक इंसान मिल जाता है जो शायद उस सोच को, आपकी सोच का और आपको एक मुकाम पर पहुंचा देता है, आप सबने यहाँ पर बेवफाई, प्यार, इन सब की बातें करी। मैं उधर बैठी बहुत शांति से सोच रही थी क्या मैं बोलने जा रही हूँ। मैं भी प्यार की ही बात करने जा रही हूँ, प्यार ही करने वाली हूँ। बट वो इंसान ऐसा है कि वो मुझे छोड़ेगा नहीं कभी, वो मेरे पापा हैं। महफूज हूं मैं तेरी हिफाजत की छांव में, महसूस किया है मैंने। जब मेरी रूह मुझसे ही गुमशुदा हो गई थी कहीं, तूने संभाला था मुझे। मेरी सांसें तुझ पे बकाया है, मेरे हर सपने को तूने अपना बनाया है। सच बोलूं तो तूने मुझे रानी की तरह सजाया है। जब तन्हाई मुझे घेरे थी तब तू एक पहरा था मेरे लिए। मेरी आजादी को जगा दी है तूने, मेरे उड़ान के जज्बे को बढ़ाया है तूने। सच बोलूं तो जिंदगी का सही मतलब बताया है तूने। जब जरूरतें मेरी तू आंखें पढ़कर समझ जाया करता था, मेरे जाने से तू बाहर से कड़क पत्थर और अंदर से नरम मोम बन जाया करता था। मेरी ख्वाहिशों को पूरा करते हुए तू अपने पुराने खिसे कपड़े भूल जाया करता था। सच बोलूं तो तूने मुझे फूलों की तरह महकाया था। जब जिंदगी का काफिला मोतियों की तरह कुछ बिखर सा रहा था, महसूस नहीं होने दिया तेरी उस मुस्कान ने मुझे। मेरा हमदम बनकर तू मुझे राह दिखाता गया, मेरी मंजिल ज्यादा दूर नहीं ये बताता गया। जब मेरी शिकस्त पर तूने कोई प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया और बस यही समझाया कि हर शिकस्त तुझे एक नया इंसान बनाती है। मेरी हयात बनकर तू सामने आता था, तू मेरे उन काले अंधेरों में जहां रोशनी की कोई जगह नहीं थी। मेरी अंधियारी रातों को तू दिवाली सा चिराग बन जाया करता था। जब लोगों ने तेरे कानों को मेरे खिलाफ भड़काया था, तब तूने उन्हें सिर्फ अपनी मुस्कान से हराया था। मेरे ऊपर आए हर खाली धब्बे को तूने अपने हाथों से हटाया था। जब लोगों ने तेरे कानों को मेरे खिलाफ भड़काया था, लेकिन तूने उन्हें बस अपनी मुस्कान से समझाया था। मेरे ईमान पर लगे हर काले धब्बे को, मेरे ईमान पर लगे हर झूठे प्रश्नों को मेरे प्रति बने अपने विश्वास से हराया था। जब तेरे साथ लोगों की बात होती थी मेरे सपनों को दबाने की, मुझे ना आगे बढ़ाने की, तब तेरा कल्ब कहीं डगमगाया नहीं लोगों की उन बातों से। मेरे प्रति तेरा दायित्व कभी डगमगाया नहीं। मेरी हर आवाज पर तूने मौजूदगी दिखाई है अपनी। जब धुंधला जाती थी कशिश मेरी लोगों की उन मुठभेड़ में, मेरे हाथ को तूने थामा है। मेरी हर सहमी सिसकियों को पहचाना है तूने। तेरे हर बनाई चीज का शुक्रिया कुछ बन कर करना चाहती हूँ।
तेरे हर बलिदानों को गर्व महसूस कराना चाहती हूँ, ज्यादा नहीं तेरे हर पल की मुस्कान की वजह बनना चाहती हूँ। एंड आई वुड लाइक टू समराइज माय सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन व्हिच इज माय फादर इन अ फ्यू लाइंस। सो तू रहस्यमय इनायत है मेरी, तू आदत है मेरी, तू इबादत है मेरी, तू उगते सूरज के बाद से मिली रोशनी है मेरी, तू चिल चिलाती धूप में मिले पेड़ के नीचे छांव है मेरी, तू हर दुआ करने के बाद की मिली एक अवर्णनीय खुशी है मेरी, तू अंधेरे कमरे में जलती मोमबत्ती से निकलती रोशनी है मेरी, गर्मियों के बाद आई पहली बारिश की बूंदे जब जमीन से टकरा जाया करती है उससे मिली ठंडक है तू मेरी, तुझसे मिली जिंदगी और उससे मिली ताकत और उससे मिले मुझे आगे बढ़ने का जज्बा है तू मेरा। थैंक यू सो मच।